अगर आप भी हमारे जैसे साउंड इफ़ेक्ट डाउनलोड करना चाहते हैं तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो सबसे पहले अपना मोबाइल का डाटा ओपन रखना चाहिए, हमारा ओपन है। उसके बाद VN को चालू करते हैं। VN को चालू किए, जैसे कि लोड ले रहा है, डाटा खुला है तो ऐड हो रहा है, जैसे कि हम यहाँ पर क्लिक किए, प्लस के आइकन पर क्लिक कीजिए। उसके बाद न्यू प्रोजेक्ट पर जाइए। न्यू प्रोजेक्ट पर जाने के बाद अपना कोई सा वीडियो या फोटो ले लीजिए, जैसे कि हम फोटो ले लेते हैं, ये वाला फोटो ले लें। उसके बाद आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने के बाद जैसे कि हम यहाँ पर कोई सा भी कट लगा देते हैं, मान के चलिए हम कट लगा दिए, ठीक है। और जैसे कि आप सोचते हैं कि VN में साउंड कहाँ से है, जी हाँ दोस्तों, मैं आपको यही बताना चाहता हूँ कि VN में ये वाला साउंड ने ऑडिट किया है। जैसे कि हम यहाँ पर क्लिक किए, यहाँ पर कुछ अभी इफेक्ट लगा रहे हैं, जैसे कि इफेक्ट लगा दिए, ठीक है। अब उसके बाद हम लोग म्यूजिक एड करेंगे, ठीक है। म्यूजिक एड करने के लिए मोबाइल डाटा हम लोग ओपन किए, प्लस म्यूजिक यहाँ पर दिया है, म्यूजिक पर क्लिक कीजिए। आपको इफेक्ट चाहिए या म्यूजिक चाहिए या अपने से रिकॉर्ड करके आप बोल सकते हैं, ठीक है, इसमें ऐड कर सकते हैं। तो हमको तो इफेक्ट चाहिए, जैसे कि इफेक्ट पर क्लिक करें। इफेक्ट पर क्लिक करने के बाद हमको उससे कि इफेक्ट लगा है, तो हमको फास्ट वाला है तो फास्ट वाला पर क्लिक किया कर दिए। और हम चलते हैं, मान के चलिए फर्स्ट पर ट्राई करते हैं। ये अच्छा नहीं लगा, सेकंड पर ये थोड़ा अच्छा लगा, लेकिन इसको नेक्स्ट देखते हैं। ये भी थोड़ा अच्छा ही है, और देखते हैं। ये वाला सबसे खतरनाक है, जैसे कि हम इसी को यूज करेंगे तो यूज पर क्लिक किए, यूज पर हो गया। इसके बाद देखिए इसको हम एडजस्ट करते हैं, ठीक है। इसके बाद चला के देखते हैं, एडजस्ट हो रहा है। इसको यहाँ से कट कर देते हैं और इस पार्ट को डिलीट कर देते हैं। अब देखिए हमारा वीडियो कैसे बनकर ट्रीट हो गया। देखें दोस्तों, अभी अब इफेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं और अपना वीडियो में ये साउंड डाल सकते हैं। चलिए आज का वीडियो यहीं पर ख़त्म करते हैं। टाटा, बाय बाय दोस्तों।